लगा इस मैंने लिया है अभी शॉर्ट गन का क्रिएट। तो देखते पहले टॉमसन का लेंगे। ये टॉमसन का क्रिएट परमानेंटली और नेक्स्ट नहीं लेंगे क्योंकि हम लेंगे अब क्या बोलते हैं एडम कैरेक्टर और देखेंगे एडम की पावर सही है कि गलत। एडम प्रो एडम इज अ प्रो देखेंगे राइट और रॉन्ग। सी पहले हम लॉन्चर ओपन करेंगे फास्ट परमानेंट नहीं निकली 13 दिन की निकली शॉर्ट स्किन। यस परमानेंट निकल चुकी है शॉर्ट स्किन। और ये आपको भी चाहिए? यस चाहिए ना, तो मैं रिडीम कर दूंगा। अगर आपको आई है तो ले लो। 1 2 3 4 5 फिफ्थ स्पिन में निकल चुकी है परमानेंट और उसके साथ साथ AUG की स्किन में निकली। तो आपको भी चाहिए तो सब्सक्राइब कर लो, आपको भी मिलेगा। ओके।